Hi everyone, it's me your Manu Ishu. Welcome to my channel Manu Ishu ACC classes. So in today's video we are going to deal with the question of Copland kit of F9. So if you are watching my video for the first time, please subscribe to my channel and share it among your friends so that they could also have the benefit, and don't forget to hit the bell icon for the more updates. Okay, so question number one. So question belongs from the first chapter of F9, so I hope you guys have been studying those chapter. So after you finish the each and every chapter, try to do the kit question so that you can have a better figure of what you have studied. And if you try to study ki, like aap pura book khatam karke kit karoge, then it might be boring for you. So question number first is, in relation to financial management of the company, which of the following provides the best definition of a primary financial objective? Okay, to achieve the long-term growth in, so basically the primary function, financial objective of any firm is to maximize the wealth of its ordinary shareholder. Okay, you might find that the question in the BP kit as well. Just wait, I will show you. Okay. So question number is, it's second number question. The question is asking which of the following statement describe the main objective of the financial management. So you guys might have been confused between the A and D. So this question and the question which we have just wait in Copland kit, yeah, this one is totally different question. That's why having a different answer. So the question is asking here the primary financial objective. In that case, the answer will be to maximize the wealth of his ordinary shareholder, and other option will be the secondary objective. But the in BPP question, it was asking for the main objective of financial management. Okay, so main objective of financial management is getting and using the financial resources to achieve the objective of the organization, isn't it? So these two questions are different. Okay, so next question is, indicate by clicking in the relevant box whether the following objective are financial and non-financial objective of the company. Okay, so financial basically means like in the number or any item of balance sheets, like, you know. So maximization of market shares, you know. So maximization of market share is a relative measure, so it is non-financial. Earning growth in this is like financial in nature, so it's a financial. बिकॉज ये एक आइटम शो कर रहा है ना कि हाँ आपका बैलेंस शीट या पी एन एल का कोई एक आइटम पर्टिकुलर नंबर फिगर, सो ये फाइनेंशियल. सेल्स रेवेन्यू ग्रोथ, ऑब्वियसली इट इज़ आइटम फ्रॉम द पी एन एल, सो एक ये फाइनेंशियल नंबर भी शो करेगा, तो इसीलिए सेल्स रेवेन्यू ग्रोथ इज फाइनेंशियल. जस्ट वेट, ओके ओके. सो achieving a target level of customer satisfaction, so customer satisfaction is non-financial. So you can't measure ki haan itna customer satisfied hua hai na. Number figure ek matlab balance sheet ya fir income statement ka show nahi kar raha na, so ye ek non-financial keh sakte hain. Achieving a target level of ROCE. ROCE aap log ne padha hoga in F7, F3, F2, hai na. So this is the financial in nature, so ye financial. So it means hamara 2, 3 and 5 is financial and the rest of the statement is non-financial. Okay, so next है हमारा
क्वेश्चन, विच ऑफ द फॉलोइंग थ्री, एक सेकेंड, थ्री नंबर, विच थ्री ऑफ द फॉलोइंग आर द मेन टाइप ऑफ डिसीजन फेसिंग द फाइनेंशियल मैनेजर इन द कंपनी। सो बेसिकली फाइनेंशियल मैनेजर तीन डिसीजन मेक करते हैं, दैट इज द फर्स्ट वन इज द इन्वेस्टमेंट, सेकेंड इज फाइनेंसिंग। इन्वेस्टमेंट इन द सेंस मैं एक्सप्लेन कर देती हूँ, ठीक है। तो इन्वेस्टमेंट फर्स्ट होता है कि मुझे इन्वेस्ट कैसे करना है, वेदर इन द शॉर्ट टर्म लाइक वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट के लिए, या फिर इन द लॉन्ग टर्म नॉन करेंट एसेट के लिए, ठीक है। अब ये पता होने के बाद फिर वो देखते हैं कि कौन कौन सा ऑप्शन अवेलेबल है, कौन कौन सा प्रोजेक्ट है, इन्वेस्टमेंट अप्राइजल करते हैं, एंड दे ऑल्सो असेस द रिस्क एसोसिएटेड विद दोज प्रोजेक्ट, है ना। तो ये हमारा इन्वेस्टमेंट, ठीक है। तो ऑप्शन आपका इन्वेस्टमेंट, इट मीन्स बी। एंड द सेकेंड वन इज़ फॉर द फाइनेंसिंग। फाइनेंसिंग लाइक, अब वॉट इज द सोर्स ऑफ फाइनेंस, है ना। सो वेदर द फाइनेंशियल मैनेजर गो फॉर द डेप्थ और इक्विटी, है कि नहीं। अगर डेप्थ के लिए जाते हैं तो देर वहाँ पे एक फिक्स्ड आपको कैपिटल रिटर्न देना पड़ता है, आपको डेप्थ होल्डर, बींग ए डेप्थ होल्डर आपको इंटरेस्ट पे करना होता है जिससे आपने डेप्थ लिया है। ये बैंक भी हो सकता है ना, या फिर कोई लेंडर भी हो सकता है। सो एक हो गया आपका फाइनेंसिंग। एंड लास्ट वन इज़ फॉर द डिविडेंड। डिविडेंड लाइक आप जो भी मतलब अर्न कर रहे हो उसमें से शेयर होल्डर को कितना दे रहे हो, और कितना आप रिटेन कर रहे हो या फिर नहीं दे रहे हो, ये सब वहाँ पर डिसीजन मेट करते हैं। सो बेसिकली दे आर थ्री डिसीजन विच आई डिस्कस राइट नाउ। सो ऑप्शन बी, सी एंड डी। ओके, लास्ट का दो जो है ना, ई एंड एफ, बेसिकली ये मैनेजमेंट अकाउंट देखते हैं, क्या मैनेजमेंट अकाउंट करते हैं। ओके, सो नेक्स्ट इज फोर नंबर। थोड़ी ठंडी बढ़ने की वजह से थोड़ी सर्दी हो गई है। सो ओके, सो फोर नंबर इज विच टू ऑफ द फॉलोइंग आर एग्जाम्पल ऑफ फाइनेंशियल ऑब्जेक्टिव दैट ए कंपनी माइट, थोड़ा बड़ा कर देती हूँ ताकि दिखे एक बार। ओके, विच टू ऑफ द फॉलोइंग आर एग्जाम्पल ऑफ फाइनेंशियल ऑब्जेक्टिव डेट कंपनी माइट चूज टू परस्यू। ओके, डीलिंग ऑनेस्टली एंड फेयर विथ कस्टमर ऑन ऑल ओकेजन, प्रोविजन ऑफ ए गुड वर्किंग कंडीशन एंड इंडस्ट्रियल रिलेशन, अर्निंग अबोव ए पर्टिकुलर लेवल ऑफ आर ओ सी एंड प्रोड्यूसिंग इन्वायरमेंटल फ्रेंडली प्रोडक्ट, रिस्ट्रिक्टिंग लेवल ऑफ गेयरिंग टू बिलो स्पेसिफाइड टारगेट लेवल। ओके, तो बेसिकली सारे एग्जाम्पल आई मीन कह रही हूँ सारे ऑप्शन इज ऑब्जेक्टिव, तो ऑब्जेक्टिव है, बट वी नीड टू क्लासीफाई वेदर इट इज़ फाइनेंशियल और नॉन फाइनेंशियल, ठीक है। द क्वेश्चन इज आस्किंग फॉर द फाइनेंशियल ऑब्जेक्टिव, सो वन बाई वन डील करते हैं। तो फर्स्ट वन इज डीलिंग ऑनेस्टली एंड फेयरली विद कस्टमर ऑन ऑल ओकेजन, ठीक है। ये एक नॉन फाइनेंशियल ऑब्जेक्टिव लाइक कस्टमर सेटिस्फैक्शन, है ना। तो ये हमारा आप बैलेंस शीट बनाते हो, P&L बनाते हो, या फिर कैश फ्लो, वहाँ पे कहीं देखते हो कस्टमर सेटिस्फैक्शन इतना नहीं ना। सो वो एक नंबर में होना चाहिए फाइनेंशियल के लिए, एंड दैट शुड बी अब एनी आइटम एज पर मेरे अंडरस्टैंडिंग, मतलब मैं ऐसे क्लासिफाई करती हूँ। सो ऑप्शन ए इज नॉन फाइनेंशियल, राइट। और सेकेंड है प्रोविजन ऑफ गुड वर्किंग कंडीशन एंड इंडस्ट्रियल रिलेशन, है ना। तो ये भी आपका एक नॉन फाइनेंशियल ऑब्जेक्टिव की तरह हुआ। ओके, एंड थर्ड इज अर्निंग अबव पर्टिकुलर लेवल ऑफ आरओसी। तो आरओसी ही आपका, मैंने इससे पहले भी क्वेश्चन में डिस्कस किया, इट इज़ फाइनेंशियल ऑब्जेक्टिव, राइट। बिकॉज आर ओ सी क्या है, प्रॉफिट बिफोर इंटरेस्ट एंड टैक्स डिवाइड बाई कैपिटल एम्प्लॉयड, एंड सारे आइटम हम लोग बैलेंस शीट P&L में देखते हैं ना। सो प्रोड्यूसिंग इन्वायरमेंटली फ्रेंडली प्रोडक्ट, सो डी आपका नॉन फाइनेंशियल है ना। एक ये आपका कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी की तरह वो हो रहा है ना। सो डी इज़ नॉन फाइनेंशियल। एंड लास्ट वन इज लेवल ऑफ गेयरिंग। गेयरिंग मीन्स डेब्ट बाई इक्विटी, और दोनों आपका फाइनेंशियल स्टेटमेंट का आइटम है। सो ऑप्शन ई एंड सी। सो फाइव नंबर क्वेश्चन,
Value for money is an important objective for the not-for-profit organization. Which of the following action is consistent with the increasing value for money? Okay. So, using a cheaper source of goods and thereby decreasing the quality for not-for-profit organization services. So, basically value for money mein there are three is, right? First one is economic. Economic means like aapka lower cost but without compromising the quality. राइट सो ऑप्शन ए में क्या कर रहे हैं क्वालिटी डिक्रीज कर रहे हैं सो दिस इज इट वॉन्ट इंक्रीज द वैल्यू फॉर मनी सो ऑप्शन ए तो नहीं है सर्चिंग फॉर द वेज टू डाइवर्सिफाई द फाइनेंस फॉर द नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन सर्चिंग फॉर द वेज टू डाइवर्सिफाई द फाइनेंस फॉर नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन एक सेकेंड हाँ ओके सो ऑप्शन बी ना होने का कारण बिकॉज ऑप्शन वैल्यू फॉर मनी थ्री को इंडिकेट करना करता है ना इकोनॉमिक इफेक्टिवनेस एंड इफिशेंसी तो सोर्स सोर्स ऑफ फाइनेंस तो हम लोग ये तो फाइनेंशियल मैनेजर का काम है तो इसमें तो इससे कोई लेना देना नहीं है तो बी को भी रखते हैं फिर भी देखते हैं बाकी ऑप्शन डिक्रीजिंग वेस्ट इन द प्रोविजन ऑफ ए सर्विस बाय नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन डिक्रीजिंग इन द वेस्ट सो इट मीन्स इफिशेंसी को इंडिकेट कर रहा है क्योंकि इफेक्टिव रिसोर्स यूटिलाइज कर रहे हैं ना है ना डिक्रीजिंग द वेस्ट इन द प्रोविजन फॉर सर्विसेज बाय नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन एंड लास्ट वन इज फोकसिंग ऑन द मीटिंग द फाइनेंशियल ऑब्जेक्टिव फॉर द नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन आप फोकस कर रहे हो और वैल्यू फॉर मनी में जो लास्ट का हमारा इफेक्टिवनेस है ना वो आपका आउटपुट और ऑब्जेक्टिव को कंपेयर करता है कितना मीट हुआ नहीं हुआ है ना सो ओवरऑल ऑब्जेक्टिव ऑर्गेनाइजेशन जो अचीव करना चाह रही है कितना मीट हुआ ये हम लोग कंपेयर करते हैं लास्ट में इफेक्टिवनेस में इसमें फोकस की बात कर रही है एक्शन की बात कर रही है ना तो ये डी तो है ही नहीं है रहा बी एंड सी बी भी नहीं होगा बिकॉज आप सोर्स ऑफ फाइनेंस की बात कर रही है तो वो हम थ्री ई में पढ़े नहीं है ना वो यहाँ पे इंक्रीज इन वैल्यू फॉर मनी कैसे होगा या फिर इकोनॉमी के थ्रू इफेक्टिवनेस एंड इफिशेंसी के थ्रू सो दैट्स वाई बी इज ऑल्सो नॉट ए राइट आंसर सो ऑप्शन सी बच गया एंड दैट इज द दैट इंडिकेट्स द इफिशेंसी सो सी इज आंसर ओके सो नेक्स्ट क्वेश्चन है विच ऑफ द फॉलोइंग इज द लीस्ट लाइकली टू फॉल विद इन द फाइनेंशियल मैनेजमेंट ये हम लोग ने बीपीपी किट में भी ये क्वेश्चन देखा था राइट सो डिविडेंड पेमेंट इसका डिसीजन ही मेक करते हैं फाइनेंशियल मैनेजर सो ऑब्वियसली ए तो है फंड अराइज टू द फाइनेंस एंड इन्वेस्टमेंट प्रोजेक्ट दैट इंडिकेट द फाइनेंस इज सोर्स ऑफ फाइनेंस है ना तो ये भी है सरप्लस एसेट्स आर सोल्ड अप अब यू गाइज माइट हैव बीन कंफ्यूज विद दिस ऑप्शन कि एसेट्स सोल्ड अप तो हमारा लाइक फाइनेंशियल अकाउंट में कहीं जाता होगा बट एक चीज़ आप इस तरीके से भी सोचो लाइक सरप्लस एसेट आर सोल्ड ऑफ एसेट बेच रहे हो कहीं वहीं से आप फाइनेंस जनरेट कर रहे हो तो है ना डेप्ट इक्विटी के ना बदलाव आप कोई एसेट से पुराना ही है मान लो और राइट ऑफ मतलब एब्सोल्यूट हो गया या फिर टेक्नोलॉजी चेंज हो गई है तो वहाँ से कहीं आप फाइनेंस जनरेट कर रहे हो तो ये भी तो ऑप्शन हो सकते हैं दैट्स व्हाई आई थिंक सी इज ऑल्सो द आंसर एंड रिपोर्ट इज प्रोड्यूस कंपेयरिंग एक्चुअल रिजल्ट टू बजट सो सिक्स वाला बेसिकली डी हम लोग मैनेजमेंट अकाउंटिंग में करते थे वेरियंस में है ना सो दैट्स व्हाई आई विल गो फॉर दिस डी सेवन नंबर इंडिकेट बाय द क्लिकिंग द रिलेवेंट बॉक्स वेदर द फॉलोइंग स्टेटमेंट आर ट्रू और फॉल्स ओके तो फाइनेंशियल मैनेजमेंट इज कंसर्न विद द लॉन्ग टर्म रेजिंग फाइनेंस एंड एलोकेशन कंट्रोल ऑफ द रिसोर्सेज ऑब्वियसली ये स्ट्रेट फॉरवर्ड स्टेटमेंट है बुक में भी ये लिखा हुआ है यू कैन गो एंड रीड देयर ऑब्वियसली फाइनेंशियल मैनेजमेंट थ्री डिसीजन मेक करते हैं एज आई टोल्ड एज आई एक्सप्लेन अर्लियर तो ऑब्वियसली ये ट्रू है Management management accounting is concerned with providing information for the more day-to-day function of the control and decision making. Obvious management accounting आपका ये तो पूरा का पूरा बुक का ही सेंटेंस उठा के डाल दिया गया है यहाँ पे ऐसा लग रहा है तो ये ट्रू है ये भी फाइनेंशियल अकाउंटिंग इज कंसर्न विद प्रोवाइडिंग इन्फॉर्मेशन अबाउट हिस्टोरिकल रिजल्ट ऑफ पास्ट प्लान एंड डिसीजन ऑब्वियसली हम लोग फाइनेंशियल अकाउंटिंग में ट्रांजेक्शन ऑकर होता है ऑकर होने के बाद हम उसको रिकॉर्ड करते हैं देन वी गो फॉर द लेजर ट्रायल बैलेंस बैलेंस शीट सो वो सारा पास्ट इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता है ना तो ये ऑब्वियसली ये तीनों का तीनों स्टेटमेंट ट्रू है ओके सो नेक्स्ट वन इज विच ऑफ द फॉलोइंग टास्क वुड
typically be carried out by member of the financial management team. और इधर भी है क्या फाइनेंशियल ओके मैनेजमेंट टीम्स ओके इवैल्यूएटिंग प्रपोज्ड एक्सपांशन प्लान. अभी इसको रखते हैं ठीक है, बाकी की चीज पढ़ लेते हैं. रिव्यू ऑफ ओवर टाइम स्पेंडिंग एंड थर्ड डेप्रिसिएशन ऑफ नॉन करेंट एसेट अपोर्शन ऑफ ओवरहेड टू कॉस्ट. ओके सो इवैल्यूएटिंग प्रपोज एक्सपेंशन प्लान आप एनालाइज कर रहे हो ठीक है, प्लान जो भी एक्सपेंशन प्लान है जो भी प्लान को प्रपोज किया गया एक्सपेंशन वाला उसको इवैल्यूएट कर रहे हो है कि नहीं, कौन सा ले नहीं ले इस टाइप का इवैल्यूएशन एक स्क्रीनिंग कर रहे हैं ना. तो आई थिंक दिस विल बी कैरी आउट बाई द फाइनेंशियल मैनेजमेंट टीम. सो ऑप्शन ए एंड बी रिव्यू ऑफ ओवर टाइम स्पेंडिंग एंड डी वन अपोर्शन ओवर इट टू कॉस्ट यूनिट. ये बेसिकली मैनेजमेंट अकाउंटिंग टीम करते हैं, हम लोग पढ़े भी हैं F2 में. सो एंड बच गया सी डेप्रिसिएशन ऑफ नॉन करंट एसेट, हम लोग फाइनेंशियल अकाउंटिंग में करते थे. सो ए इज फॉर द फाइनेंशियल मैनेजमेंट टीम. विच टू ऑफ द फॉलोइंग आर एग्जाम्पल ऑफ इंटरनल स्टेक होल्डर. सो इंटरनल स्टेक होल्डर में कौन कौन से पढ़ते हैं, एम्प्लॉई डायरेक्टर है ना. सो कंपनी डायरेक्टर ऑफिस, कस्टमर तो आपका कनेक्टेड में आएगा, सप्लायर भी कनेक्टेड में, एम्प्लॉई ऑफिस डी भी आएगा इंटरनल में, एंड ई फाइनेंस प्रोवाइडर इट्स अ कनेक्टेड स्टेक होल्डर. आई होप आप लोगों को पता होगा इंटरनल एक्सटर्नल एंड कनेक्टेड स्टेक होल्डर क्या है, आपने F1 में भी पढ़ा होगा अच्छे से है ना. ओके सो व्हाट इज द मेन पर्पज ऑफ कॉर्पोरेट गवर्नेंस. मैंने VPP किट के क्वेश्चन करवाते हुए भी बोला था. सो इट्स बेसिकली फर्स्ट ऑप्शन क्या है, टू सेपरेट ऑनरशिप एंड मैनेजमेंट कंट्रोल ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन. ये तो एजेंसी प्रॉब्लम क्रिएट होती है तो वहाँ पे हम लोग को मिनिमाइज करने के लिए यही करते हैं ना कि एक इंसान के हाथ में कंट्रोल ना हो. सो CEO एंड चेयरपर्सन अलग अलग होना चाहिए है ना. टू मैक्सिमाइज शेयर होल्डर वैल्यू, तो हम लोग ये प्राइमरी ऑब्जेक्टिव है, प्राइमरी फाइनेंशियल ऑब्जेक्टिव. टू फैसिलिट इफेक्टिव मैनेजमेंट ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन एंड टू मेक ऑर्गेनाइजेशन मोर विजिबल अकाउंटेबल टू वाइडर रेंज ऑफ स्टेक होल्डर. सो सी क्योंकि कॉर्पोरेट गवर्नेंस बेसिकली एक डायरेक्ट करती है, कंट्रोल करती है कि कंपनी कैसे चलना चाहिए है ना. क्योंकि कभी कभी क्या होता है ना, प्रिंसिपल और एजेंट यू माइट हैव बीन फैमिलियर विद दिस टर्म कि बोथ पर्सन हैव देयर ओन ऑब्जेक्टिव है ना. सो समटाइम उनका ऑब्जेक्टिव जब कंफ्लिक्ट होगा तो वहाँ पे एजेंसी प्रॉब्लम होगी है ना. एजेंट अपने अकॉर्डिंग एक्ट करेगा अपने ऑब्जेक्टिव को फुल करने के लिए और प्रिंसिपल का अपना. सो ये चीज़ ना हो और ये चीज़ को जो शेयर होल्डर जो प्रिंसिपल है हमारे शेयर होल्डर उनका ऑब्जेक्टिव के अकॉर्डिंग अलाइन होके एजेंट चले, उसके लिए ये होता है ना कॉर्पोरेट गवर्नेंस. सो सी सो टू फैसिलिट इफेक्टिव मैनेजमेंट ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन एंड टू मेक ऑर्गेनाइजेशन मोर विजिबल अकाउंटेबल टू वाइड रेंज ऑफ स्टेक होल्डर है ना. सो 11 एजेंसी प्रॉब्लम इज ड्राइविंग फोर्स बिहाइंड ग्रोइंग इम्पोर्टेंस अटैच टू द साउंड कॉर्पोरेट गवर्नेंस इन द कॉन्टेक्स्ट हु आर द एजेंट. इट्स क्वाइट सिंपल ना. तो एजेंट आपका मैनेजर है जो कंपनी डायरेक्ट करती है चलाती है, एंड शेयर होल्डर हमारा प्रिंसिपल. विच टू ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट आर करेक्ट. मैक्सिमाइजिंग शेयर होल्डर मैक्सिमाइजिंग मार्केट शेयर इज एन एग्जाम्पल ऑफ फाइनेंशियल ऑब्जेक्टिव. नहीं, ये नॉन फाइनेंशियल ऑब्जेक्टिव है. शेयर होल्डर वेल्थ मैक्सिमाइजेशन इज द प्राइमरी फाइनेंशियल ऑब्जेक्टिव फॉर द कंपनी लिस्टेड इन स्टॉक्स एंड ऑब्वियसली दिस इज ट्रू है ना. फाइनेंशियल ऑब्जेक्टिव शुड बी क्वान्टिटिव सो दैट द अचीवमेंट कैन बी मेजर्ड. ट्रू. एंड 3E आर यूज परफॉर्मेंस मेजर टू असेस वैल्यू फॉर मनी इज नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन. एंड 3E स्टैंड फॉर इकोनॉमिक इफिशेंसी एंड एनवायरनमेंट. एनवायरनमेंट नहीं होती है, इफेक्टिवनेस होती है. दैट्स व्हाई दिस ऑप्शन इज रॉन्ग एंड 2 and 3 इज करेक्ट. ओके सो नेक्स्ट. ओके
ऑप्शन नंबर, क्वेश्चन नंबर 30. Which two of the following are efficiency target that a not for profit organization might put in the place? Efficiency basically हमारा input and output के relation से, ठीक है? So reduction of wastage of paper, reduction of wastage of paper. So basically efficiency हमारा input and output का relation है, और ये भी इंडिकेट करता है कि हमारा जो भी रिसोर्सेज यूज कर रहे हैं वो इफिशियंट वे में यूज हो, ठीक है? सो ये हमारा फर्स्ट ऑप्शन वही इंडिकेट कर रहा है ना कि हमारा जो भी रिसोर्सेज एकदम इफिशियंट वे में यूज हो. एंड सेकेंड सेकेंड इज द पेइंग रेट फॉर स्टाफ ऑफ एप्रोप्रिएट लेवल ऑफ क्वालिफिकेशन. तो ये हमारा इकोनॉमिक को इंडिकेट कर रहा है ना, है ना, जितना कम हम लोग लाइक लोअर कॉस्ट विदाउट कॉम्प्रोमाइजिंग द क्वालिटी, ये हम लोग ने पढ़ा था ना. तो ये पेइंग रेट ऑफ स्टाफ एप्रोप्रिएट लेवल ऑफ क्वालिफिकेशन, तो ये भी एज पर इनपुट को इंडिकेट कर रहा है. स्टाफ यूटिलाइजेशन ऑब्वियसली रिसोर्स यूटिलाइजेशन की तरह हुआ. सो ए एंड सी कस्टमर सेटिस्फैक्शन रेटिंग, ये डी वाला आपका इफेक्टिवनेस में जाएगा क्योंकि आपका ये ऑब्जेक्टिव होगा, उसको मेजर करेंगे ना कि आपने इनपुट लगाया, आउटपुट प्रोड्यूस किया और उसका रिजल्ट से कितने लोग सेटिस्फाई हुए कि नहीं. सो ये है. और 40 नंबर, मैनेजर रिवार्ड स्कीम शुड हेल्प इंश्योर मैनेजर टेक डिसीजन दैट आर कंसिस्टेंट विद द ऑब्जेक्टिव ऑफ द शेयर होल्डर. विच टू ऑफ द फॉलोइंग आर कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ केयरफुल डिजाइंड रिम्यूनरेशन पैकेज. ओके, सो ये मैनेजर रिवार्ड स्कीम जो है ना, अब जैसे कि मैंने बोला ना कि सम टाइम प्रिंसिपल और एजेंट का ऑब्जेक्टिव कंफ्लिक्ट कर सकता है, तो वैसा ना हो कह के मतलब लाइक वो चीज़ को रिड्यूस करने के लिए कंफ्लिक्ट को, तो कभी कभी क्या करते हैं ये स्कीम्स वगैरह देते हैं एजेंट को, सो दैट कि वो एक कंसिस्टेंट रूप में काम करे विद द ऑब्जेक्टिव ऑफ द शेयर होल्डर हु इज द प्रिंसिपल. तो इसमें से कौन सा तीन इसका कैरेक्टरिस्टिक्स, क्वेश्चन इज आस्किंग. ओके, तो लिंकिंग ऑफ रिवार्ड टू चेंज इन शेयर होल्डर वेल्थ, लिंकिंग इन द रिवार्ड टू चेंज इन द शेयर होल्डर वेल्थ. जब मैनेजर का परफॉर्मेंस या फिर उसके क्या बोलते रिवार्ड को लिंक कर देंगे, जब शेयर होल्डर का वेल्थ इंक्रीज होगा तभी तुमको इतना देंगे ऐसे करके, तो ऑब्वियसली वो उसके अकॉर्डिंग काम करेंगे, है ना. तो ये तो इंडिकेट कर रहा है ना कि उसके ऑब्जेक्टिव के शेयर होल्डर के ऑब्जेक्टिव के लिए काम करेंगे क्या कहें उसके कंसिस्टेंट में. सो बी मैचिंग ऑफ मैनेजर टाइम होरिजन टू शेयर होल्डर टाइम होरिजन. यहाँ पर टाइम होरिजन किसको पेश कर रहा है, मे बी लॉन्ग टर्म या शॉर्ट टर्म को इंडिकेट कर रहा होगा, है ना. तो ऑब्वियसली ऐसे करेंगे तो वो शेयर होल्डर के ऑब्जेक्टिव के कंसिस्ट उसी ऑब्जेक्टिव के कंसिस्ट में काम करेंगे ना मैनेजर या फिर डायरेक्टर. तो बी भी वही इंडिकेट कर रहा है. पॉसिबिलिटी ऑफ मैनिपुलेशन बाय मैनेजर, मैनिपुलेशन तो नहीं होगा यहाँ पे, है ना. तो अगर प्रॉफिट की बात होती तो शायद लाइक अगर प्रॉफिट इतना दे रहा है तो वो प्रॉफिट को मैनिपुलेट किया जा सकता है. सो मैनेजर रिवार्ड स्कीम में मैनिपुलेट तो नहीं होगा, तो सी भी नहीं है. इंकरेजमेंट ऑफ मैनेजर टू अडॉप्ट द सेम एटीट्यूड टू द रिस्क एज द शेयर होल्डर. लास्ट क्या है, मोटिवेशनल टू प्राइमरली अचीव शॉर्ट टर्म गोल्स. सो बेसिकली ये शॉर्ट टर्म एंड लॉन्ग टर्म दोनों को कवर करता है, तो ई तो बिल्कुल नहीं होगा, ठीक है. और डी रहा लाइक जैसे एक EOSP कुछ था ना, तो वो अगर हम लोग डायरेक्टर या शेयर होल्डर को अगर शेयर इशू कर देते हैं कुछ फ्यूचर में कुछ अचीव होने के बाद, तो वो एज एक शेयर होल्डर की तरह बिहेव करेंगे ना, तो जो रिक्स एंड एटीट्यूड शेयर होल्डर का होगा उसी अकॉर्डिंग वो भी सोचेंगे, वो भी वो चीज़ के लिए वो रहेंगे. तो ये मैनेजर और ये डी वाला ऑप्शन वही एक्सप्लेन कर रहा है. सो ए बी एंड डी. ओके,
So next is indicate by clicking the relevant box which of the following are typical criticism of यही मैं बोल रही थी ESOP के बारे में जो D वाला एक्सप्लेन किया है कि इन फ्यूचर में डायरेक्टर को इतना शेयर देंगे कह के तो इफ डायरेक्टर शेयर होल्डर हो जाएंगे ना जब वो ऑप्शन ले लेंगे तो वो एक जैसे शेयर होल्डर बिहेव करते हैं जैसे सोचते हैं उनका एटीट्यूड रहता है वैसे वो भी सोचेंगे. इंडिकेट बाई क्लिकिंग द रिलिवेंट बॉक्स विच ऑफ द फॉलोइंग आर टिपिकल क्रिटिसिज्म ऑफ ESOP स्कीम SOP स्कीम्स एग्जीक्यूटिव शेयर ऑप्शन स्कीम. ओके व्हेन डायरेक्टर एक्सरसाइज देयर ऑप्शन दे टेंड टू सेल द शेयर ऑलमोस्ट इमिडिएटली टू कैश इन ऑन देयर प्रॉफिट. ऑब्वियसली ये क्रिटिसिज्म है कि नहीं उनको जब वो ऑप्शन एक्सरसाइज करेंगे तो जितना मतलब प्राइस होगा शेयर का उसको ऑब्वियस चाहेंगे कि उसको सेल करके इमिडिएटली कैश ले ले. तो ये क्रिटिसिज्म है. इफ द शेयर प्राइस फॉल्स व्हेन ऑप्शन हैव बी अवॉर्डेड एंड द ऑप्शन हैव नो वैल्यू दे कैन नॉट एक्ट एज इंसेंटिव. ऑब्वियस ये भी क्रिटिसिज्म ही है. अगर शेयर प्राइस फॉल हो रहा है ना तो उस टाइम उसको भी ये ऑप्शन दिया गया डायरेक्टर को तो वो उसके कोई वैल्यू ही नहीं होगा ना तो वो ऑब्वियसली नहीं एक्सरसाइज करेंगे उस टाइम वो इंसेंटिव की तरह एक्ट नहीं करेंगे. ऑब्वियसली क्रिटिसिज्म है. तो डायरेक्टर मे डिस्टोर्ट रिपोर्टेड प्रॉफिट टू प्रोटेक्ट द शेयर प्राइस एंड वैल्यू ऑफ देयर शेयर ऑप्शन. अब क्या बोलते हैं शेयर के प्राइस बढ़ाने के लिए प्रॉफिट को मैनिपुलेट ऑब्वियसली कर सकते हैं डायरेक्टर सो दैट कि शेयर का प्राइस वो इंक्रीज हो और उनका शेयर ऑप्शन का जो एक्सरसाइज करने वाले वो भी उसके थ्रू वो उसका वैल्यू भी वो होगा. तो डिस्टोर्ट क्या बोलती है इस एक सेकेंड डायरेक्टर मे डिस्टोर्ट रिपोर्टेड प्रॉफिट टू प्रोटेक्ट द शेयर प्राइस एंड द वैल्यू ऑफ शेयर ऑप्शन. हाँ ये भी क्रिटिसिज्म हो सकता है कि उसको क्रिएटिव अकाउंटिंग या फिर आपका विंडो ड्रेसिंग करके प्रॉफिट को मैनिपुलेट कर देंगे और जिसके थ्रू होता है ना कि लाइक शेयर का प्राइस एक फ्लक्चुए मतलब इंक्रीज होगा. तो ये चीज़ ये भी क्रिटिसिज्म है ESOP का सो दैट कि वो हाई रेट पे सेल कर पाए डायरेक्टर इसके लिए. तो ऑप्शन ये भी लास्ट वाला स्टेटमेंट भी एक क्रिटिसिज्म है. सो तीनों का तीनों क्रिटिसिज्म है. ओके नेक्स्ट इज डायरेक्टर ऑफ प्रोटिको कंपनी PLC हैव रिसेंटली इंगेज्ड ए फर्म ऑफ कंसल्टेंट टू नेगोशिएट स्टैंडर्ड टर्म्स ऑफ ट्रेड ऑफ वन ऑफ SBU स्ट्रेटेजिक बिजनेस यूनिट. दिस इंक्लूड द एग्रीमेंट बाय द प्रोटिको प्ले टू पे 5% पेनाल्टी ऑन एनी लेट इनवॉइस सेटलमेंट. दिस पॉलिसी इज इलस्ट्रेशन ऑफ द कंपनी कंसर्न फॉर विच मेजर स्टेक होल्डर. ओके ओके सो बेसिकली ये क्वेश्चन में जो कह रहे हैं कि एक एग्रीमेंट पे वो लोग SBU के लिए एग्रीमेंट कर रहे हैं ट्रेड के लिए और उसमें अगर पोर्टिको लेट इनवॉइस को सेटल कर रहा है तो लेट इनवॉइस किससे सेटल करेगा सप्लायर से तो उसको 5% पेनाल्टी बियर करना पड़ेगा. तो ऑब्वियसली किसको कौन से स्टेक होल्डर को इंडिकेट कर रहा है सप्लायर है ना क्योंकि इनवॉइस तो हम लोग किससे रिसीव करेंगे सप्लायर से करेंगे ना और सेटलमेंट की बात करें तो हम लोग पे करेंगे तो ऑब्वियसली ये सप्लायर को इंडिकेट कर रहा है. दैट्स वाई 16 का बी. अंडर द टर्म्स ऑफ UK कॉर्पोरेट गवर्नेंस विच आर द ओनली टाइप ऑफ डायरेक्टर परमिटेड टू सिट ऑन द कंपनी ऑडिट कमिटी. ये भी इंडिपेंडेंट NED होना चाहिए ऑडिट कमिटी के लिए. एक और चीज़ था जस्ट वेट मैं एक्सप्लेन करती हूँ कॉपी में खोलती हूँ. ओके तो आपका एक नॉमिनेशन कमिटी होता है ऑडिट कमिटी रिस्क कमिटी रेमुनरेशन कमिटी. तो ऑडिट कमिटी और आपका रेमुनरेशन कमिटी में 100% इंडिपेंडेंट NED होना चाहिए ठीक है. और बाकी के दो कमिटी जो मैंने बोला उसमें मेजर NED होना चाहिए. ऐसा कोई कंपलसरी नहीं है कि 100% होना चाहिए. सो ये नोट डाउन कर सकते हो आप लोग. सो इसका ए है.
So which of the following would you expect to be responsibility of financial management? प्रोड्यूसिंग एनुअल अकाउंट, ऑब्वियसली ये नहीं है क्योंकि ये तो फाइनेंशियल अकाउंट प्रोड्यूस करना फाइनेंशियल अकाउंट का काम है. प्रोड्यूसिंग मंथली मैनेजमेंट अकाउंट, ये तो आपका मैनेजमेंट अकाउंटेंट का है. एडवाइजिंग ऑन द इन्वेस्टमेंट ऑन नॉन इन नॉन करेंट एसेट, हाँ ये कर सकते हैं. इन्वेस्टमेंट मैंने बताया था ना, 3 डिसीजन इन्वेस्टमेंट का, इन्वेस्टमेंट डिसीजन को इंडिकेट कर रहा है. सो ऑप्शन सी इज़ फॉर द सी इज़ द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द फाइनेंशियल मैनेजमेंट. डी है डिसाइडिंग पे रेट ऑफ स्टाफ, ये बेसिकली एच आर करते हैं, जो बिजनेस में ह्यूमन रिसोर्स टीम होते हैं या मैनेजमेंट मैनेजर, वो डिसाइड करते हैं. सो ऑप्शन डी नहीं होगा. ओके सो लास्ट वन क्वेश्चन ऑफ दिस चैप्टर. वैल्यू फॉर मनी इज यूजली टेकन टू मीन इकोनॉमिक इफिशेंट एंड इंगेजमेंट. फॉल्स है. हमारा क्या क्या होता है? इकोनॉमिक इफिशेंसी एंड इफेक्टिवनेस. ठीक है. कम डिविडेंड मीन्स द बायर ऑफ द शेयर इज इंटाइटल टू रिसीव डिविडेंड शॉर्टली टू बी पेड. कम बायर ऑफ द शेयर इज इंटाइटल टू रिसीव डिविडेंड. हाँ, कम और एक्स डिविडेंड, मतलब कम डिविडेंड मीन्स आपका डिविडेंड डिक्लेयर होने शायद ऐसे कुछ था. एक सेकेंड में देखती हूँ. इसका मैं आपको देख के नेक्स्ट वीडियो में एक्सप्लेन करती हूँ. इसका मैं अभी श्योर नहीं हूँ. ओके तो ये चीज़ मैं देख के आपको एक्सप्लेन करूँगी. ठीक है. या फिर जब डिविडेंड चैप्टर करवाऊँगी वहाँ पे भी आपको ये चीज़ मिलेगी, मैं वहाँ पे एक्सप्लेन कर दूँगी. सो डिविडेंड पे आउट रेशियो कंपेयर डिविडेंड पर शेयर विथ मार्केट प्राइस पर शेयर. अर्निंग होता है आई थिंक, ये कंपेयर करता है डिविडेंड टू प्रॉफिट बिफोर डिविडेंड, दैट इज अर्निंग, मार्केट प्राइस नहीं. तो ये फॉल्स है. एजेंसी प्रॉब्लम मीन्स स्टेक होल्डर वेल्थ इज नॉट बीइंग मैक्सिमाइज्ड. हाँ ये ट्रू है, क्योंकि वो एजेंट अपना ऑब्जेक्टिव के लिए काम करेगा, लाइक बोनस इंक्रीज करना उसको, मतलब ज़्यादा वो प्रॉफिट पैसा मिले तो. और प्रिंसिपल चाहेगा कि मेरा शेयर होल्डर वेल्थ मैक्सिमाइज हो. तो ये यहाँ पे कंफ्लिक्ट आने की वजह से ऑब्जेक्टिव में वहाँ पे एजेंसी प्रॉब्लम क्रिएट होती है. सो दिस इज सर्टेनली ट्रू. ओके सो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग आगे के क्वेश्चंस करेंगे. सो स्टे ट्यून विथ मी. सो थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो. सो प्लीज़ डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माई चैनल. ओके बाय.